औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मेरे सब भाइयों का। उम्मीद करता हूँ आप भाई खैर खैरियत से खुश व खुर्रम होंगे और मेरी वीडियो मदीना टॉय JBD को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आप भाइयों से गुजारिश है कि जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है प्लीज़ मेरा न्यू चैनल है, मुझे सपोर्ट करें, मुझे सब्सक्राइब कर दें, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। और जिन भाइयों ने मुझे सपोर्ट किया सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत शुक्रिया। जो भाई भी मुझसे कोई चीज़ लेना चाहते हैं तो वो मेरी शॉप पे विज़िट कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं या कमेंट्स में भी मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ एक न्यू आइटम पे वीडियो बनाने लगा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप भाई से गुजारिश है कि आज 7 रमज़ान मुबारक, हफ्ता पूरा हो चुका है, एक हफ्ता हो चुका है रमज़ान मुबारक के रोज़े का पता भी नहीं चला और रहमते बरकते वाला महीना कितनी तेज़ी से गुजरता चला जा रहा है। तो आप भाई से गुजारिश है कि इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह पाक से अपनी मग़फ़िरत की दुआएं करें, अपने माँ बाप अपने हो सके तो ये आप भाइयों से गुजारिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस महीने में अल्लाह पाक के सामने अपने गुनाहों की तौबा करें और अपने लिए रिज़्क़ मांगे और बरकतें रहमतें और रहमतें समेटें। तो ये महीने मेरा भाई साल में एक दफ़ा आता है, तो इसको ऐसे ज़ाया मत करें। तो बहुत शुक्रिया। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप भाई से गुजारिश है कि मैं आपको अपनी लोकेशन समझा देता हूँ। मेरी शॉप की लोकेशन है मदीना टॉय JBD जोराबाद 4 UBL बैंक और मेरा व्हाट्सएप नंबर है 47 45 51 448 मोबाइल नंबर 30046611146। तो जो भी भाई मुझसे रब्ता करना चाहता है वही नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकता है। जो मेरी शॉप पे विज़िट करना चाहता है वो मेरी शॉप पे विज़िट कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो ज़्यादा नहीं लंबा करते। तो आज मेरे पास एक न्यू आइटम आया है जो एक गन है, तो उसके उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। ये चाइना की ओरिजिनल गन है जो मेरे पास आई है, तो मैं आपको बताता हूँ कि वो किस तरह से बनी नहीं देगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको भी आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो ये है जी मेरे पास न्यू टॉयज़ की गन आई है। ये ग्लोक गन है। पहले मैंने एक और वीडियो डाली थी, वो हल्की क्वालिटी में थी, वो पाकिस्तानी लोकल ब्रांड था और ये चाइना की ओरिजिनल गन। तो जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि ये ओरिजिनल गन है, ये चाइना वाली नहीं है ना। तो इसके प्राइस भी उससे थोड़ी सी अप है। तो कि मैं आपको इसका रिव्यू दिखा देता हूँ। ये भी वैसी बनी हुई है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये ओरिजिनल चाइना की है। इधर लिखा भी होगा, ये देखिए ये लिखा हुआ है ये मेड इन चाइना। ये ओरिजिनल चाइना की गन बनी हुई है। तो मैं इसको आपके सामने ही ओपन करता हूँ। ये भी लिखा हुआ है वार्निंग मेड इन चाइना। तो इसको आपके सामने ओपन करते हैं तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ है। मैंने ये खुद भी नहीं अभी तक देखी, तो आपके सामने ही ओपन। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि ये मैं गन आपके सामने ओपन करने लगा हूँ। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। तो आप भाइयों से गुजारिश है कि मेरे वीडियो को मुकम्मल देखा करें ताकि आपको मुकम्मल मालूमात मिल सके। तो वीडियो को काट ना किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दिया करें। और कमेंट्स में कोई भी बात होती है आप भाई मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं कि हमें ये वाली आइटम चाहिए या ये चीज़ आपके पास अवेलेबल है या ये चीज़ कितने की है, तो मैं आपको रिप्लाई में बता दूंगा। तो मेरा होलसेल का काम नहीं है, लेकिन मैं आपको यही चीज़ें आपको बाज़ारी रेट से बहुत ही कम, आपको मुनासिब रेट पे आप बेशक बाज़ार से भी पता कर सकते हो, मुझसे भी पता कर सकते हैं। बाज़ार पे ये गन आपको 1500 से कम नहीं मिलेगी, लेकिन मैं मदीना टॉय JBD पे आपको इसकी प्राइस कम प्राइस में मैं आपको ये दे दूँगा। तो ये ओपन हो चुकी है, तो इसको अब भाई निकालते हैं। तो ये देखते हैं कि ये किस तरह की गन है। जो पहले वो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें ये चीज़ें नहीं थी। तो ये अब जो सी आई है ये इसकी थोड़ी सी
अच्छी क्वालिटी में बनी की हुई है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी। इसका वज़न भी थोड़ा सा ज़्यादा है उससे जो पहले मैंने बनाई है, उसका इतना वेट नहीं था, इसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा है। तो उम्मीद है आपको समझ आई होगी मेरी गन की, मेरी बात की आपको समझ आ रही होगी। तो इंशाअल्लाह ताला आप भाई से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। 1 मिनट। तो सबसे पहले आप ये गन देख सकते हैं, ये मैंने निकाल लिया। ये देखिए ये गन, ये आप देख सकते हैं कि ये वाली गन है आपके सामने। तो ये मेरे पास बिल्कुल न्यू आई है, ये आप देख सकते हैं। इसका भी स्टिकर भी ओपन नहीं किया, ना खुली हुई ना कुछ। तो ये न्यू प्रोडक्ट मेरे पास आई है, बहुत ही अच्छी गन है। मैंने चेक नहीं की, लेकिन आपके सामने मैं इसको चेक करता हूँ। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। तो ये भी इसका बटन लगा हुआ है इधर वाला। तो ये देखिए ये इसकी मैगज़ीन का है। ये देखिए ये इसकी मैगज़ीन बाहर आ गई। मैगज़ीन भी अच्छी क्वालिटी की इसमें उन्होंने लगाई हुई है, ये देख सकते हैं आप। अच्छी क्वालिटी की रबड़ लगी हुई है। ये जो पहले वाली मैगज़ीन थी वो और तरह की थी, ये और तरह की है। तो ये देखिए ये इसके अंदर अच्छा स्प्रिंग लगा हुआ है जो आपकी बुलेट को ऊपर धकेलेगा। तो इसके बाद ये आप देख सकते हैं अंदर से भी, ये इधर से भी आप ये देख सकते हैं। वेट इसका थोड़ा सा उससे अच्छा है। तो उम्मीद है कि आपको ये अच्छी लगी होगी। तो ये गन इस तरह से तो जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये जैसा कि भाई ये मैंने ऑन करी है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये मैं इसको चलाने लगा, तो ये आप इसको देख सकते हैं कि ये किस तरह की गन है। तो ये इसका ये साउंड भी आप चेक कर सकते हैं, ये अच्छी गन है। ये इसका प्रेशर भी काफ़ी बेहतर लग रहा है। तो ये इसकी बुलेट्स हैं जो इसके ऊपर लगेंगी। ये देखिए ये इसकी बुलेट्स उन्होंने छोटी छोटी बनाई हुई है, बड़ी प्यारी सी दी हुई हैं। ये इसमें से आप एक बुलेट निकाल सकते हैं, निकाल के इसके अंदर ये देखिए एक बुलेट इस तरह से निकल जाती है। तो ये इसके अंदर लगेगी, ये जैसे उन्होंने बनाई हुई है ना, ये इसके अंदर लगेगी। तो ये असली गोलियों की तरह बन जाएगी। ये आप देख सकते हैं, ये ओरिजिनल गोलियों की तरह आपको लगेगी। तो ये बहुत ही प्यारी गन आपको, ये इसका सलेंसर भी आके उन्होंने दिया हुआ है। ये मैं आपको लगा के भी 1 मिनट दिखाता हूँ। मैं इसका सलेंसर भी आपको लगा के दिखाता हूँ। 1 मिनट मुझे वीडियो। तो ये मेरे भाई आप देख सकते हैं कि ये देखिए ये मैंने इसका सलेंसर लगा दिया। ये अब इस तरह से बन गई है। तो इसको आपने ऐसे पीछे ऐसे खींच के इसको तरह अपने पीछे इसको बैक करके इसका ऐसे ये अब हो गई है। तो अब मैं इसको आपको इसका प्रेशर दिखाता हूँ। ये अभी ओवरलोड नहीं हुई। तो असल में एक अकेलापन की वजह से मुझे थोड़ा सा आपको ये देखिए ये इसका प्रेशर भी आप देख सकते हो। और बहुत ही अच्छी गन है, और सलेंसर भी इसका साथ इन्होंने लगाया हुआ है ताकि गन अच्छी बन जाए, अच्छी पोजीशन पे आ जाए। तो ये आप देख सकते हैं अच्छी गन बनाई हुई है, मेरे हिसाब से बहुत ही प्यारी गन बनी हुई है। तो ये आपको मेरी शॉप मदीना टॉय JBD पे बआसानी मिल जाएगी, और ये आपको मुनासिब प्राइस पे अवेलेबल हो जाएगी। ये इसकी टोटल प्राइस आपको मिलेगी 950 रुपये। तो ये आपको मदीना टॉय JBD पे 950 रुपये की मिलेगी। और जो भाई मुझे सब्सक्राइब करके स्क्रीनशॉट लेकर आएगा, कमेंट्स करके और वीडियो को शेयर करके आएगा, तो उसको मज़ीद 50 रुपये कम कर दिए जाएंगे। तो उसको फ़ाइनल 900 रुपये की मिलेगी। तो ये वैसे 950 रुपये से कम नहीं होगी। बेशक आप इसका रेट बाज़ार से पता कर सकते हैं। तो ये 950 रुपये से कम आपको इधर से नहीं मिलेगी। बाज़ार में इसका रेट तकरीबन 1100-1200 रुपये 1300 रुपये आपसे मांगा जाएगा, वो आपको 1000 तक मिलेगी। लेकिन ये मदीना टॉय JBD पे आपको बासानी ये गन 950 रुपये की मिल जाएगी। और जो भाई सब्सक्राइब करके आएगा उसको ये गन 900 रुपये की मिलेगी। तो आपको उम्मीद है आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो आप भाई फिर से लास्ट में गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो उम्मीद है आज की वीडियो आप भाइयों को पसंद आई होगी। इस तरह की अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल मदीना टॉय JBD को
सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिल सके। तो आपको मज़ीद कोई सी बात की रहनुमाई चाहिए हो, कोई बात आप मुझसे पूछना चाहते हो तो व्हाट्सएप पे भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आपको बता दिया जाएगा। तो इजाज़त चाहते हैं आप, वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ हाज़िर होते हैं न्यू आइटम के साथ इंशाअल्लाह ताला। वो भी एक अच्छा आइटम मैं लेकर आऊँगा। उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो और आने वाली हर वीडियो पसंद आएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। अपना दुआओं में याद रखिएगा। रमज़ान का महीना है, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।